और मारा लेकिन देख सकते हो भाई, हमारे घर में इतना मोटा सांप निकला है भाई, किंग कोबरा। ये देखो भाई कितना मोटा है, बहुत ही लंबा है भाई। घर पे था। ये देखो भाई, 5 फुट का होगा भाई। कोबरा है भाई, कोबरा। ये देखो भाई, जिंदा है भाई, ये देखो। भाग लो ना, तुम ना भाग के ला। तो भाई अभी जिंदा है। देखो भाई लोग